શું રાહુલ ગાંધી અને પ્રણીતી શિંદે લગ્ન કરવા જઈ રહ્યા છે એક વપરાશકર્તા એ પૂછ્યું જો કે એ નોંધવું જોઈએ કે આ માત્ર વણ ચકાસાયેલ અફવાઓ છે જે સોશિયલ મીડિયા પર વાયરલ થઈ રહી છે બંને નેતા દ્વારા આ અંગે કોઈ સત્તાવાર જાહેરાત કરવામાં આવી નથી સોશિયલ મીડિયા પર વાયરલ થઈ રહેલી અફવાઓમાં દાવો કરવામાં આવી રહ્યો છે કે કોંગ્રેસ નેતા રાહુલ ગાંધી તેમની પાર્ટી નેતા પ્રણીતી શિંદે સાથે લગ્ન કરવા જઈ રહ્યા છે ઓનલાઈન વાયરલ થઈ રહેલા ઘણા પત્રકારો અને યુટ્યુબ રાહુલ ગાંધી અને લગ્નની અંગે ચર્ચા કરતા જોવા મળે છે પર કેટલાક યુઝર્સે દાવો કર્યો હતો કે કન્ટેન્ટ ક્રિએટર્સ રાહુલ ગાંધી અને પ્રણિતિ શિંદે વચ્ચેના સંબંધને બતાવવા માટે દરરોજ કન્ટેન્ટ અપલોડ કરી રહ્યા છે એક યુઝરે એમ પણ કહ્યું કે કહેવાતા લગ્નથી મહારાષ્ટ્રમાં મોટા રાજકીય ગઠબંધન થઈ શકે છે અન્ય એક યુઝરે પૂછ્યું

शिंदे के साथ हो सकती है ये चारों तरफ फैला हुआ है बुरी तरह से और सुना ये जा रहा है कि प्रियंका और प्रियंका गांधी जो इस समय अचानक सीन से गायब हो गई हैं तो प्रियंका गांधी और रॉबर्ट वाड्रा को ये जिम्मेदारी सौंपी गई है कि सारे देश से तीन हजार से ज्यादा मेहमान बुलाए जाए जिसमें प्रधानमंत्री जी भी हों गृह मंत्री जी हों सारे लोग हर पार्टी के लोग हों कांग्रेस के भी लोग हों और ये शादी बहुत ही शानदार तरीके से हो क्योंकि ये सदी की शादी के रूप में मशहूर हो जाएगी राहुल गांधी बहुत ही व्यक्ति हैं जैसे चिराग पासवान उनसे कम उम्र के हैं वो भी शादी के मैदान में हैं लेकिन कुल मिलाकर के राहुल गांधी की शादी को लेकर के बहुत चर्चा है अगर ये खबर सही होती है तो आप और हम अग्रिम रूप से राहुल गांधी जी को और सोनिया गांधी जी को बधाई तो दे ही सकते हैं बिल्कुल, बिल्कुल, अब इस पर अब इसके बाद हम नहीं, नहीं, हूं। लेकिन अभी वो खबर और और कयासों इस तो के इसका फौरन खंडन करते हैं या प्रणित शिंदे जो खुद सांसद है वो इसका खंडन करते लेकिन वो बहुत ही प्रतिभाशाली विधायक भी रही प्रतिभाशाली सांसद भी हैं इसलिए इसमें दो और दो पाँच नहीं होते और ही होते हैं इसलिए मैं आपसे ये हुआ था जिसमें मैं भी शामिल था उसमें तो बहुत सारे पत्रकार यूट्यूबर्स वगैरह थे तब ये बात उठी शाम के समय हम लोग जब एक मेज के इर्द गिर्द बैठे हुए थे तो अः ये बात उठी कि अगर हम लोग सब लोगों को इसकी मुहिम चलानी चाहिए हम सब लोगों को ये बोलना और कहना चाहिए कि राहुल ताकि राहुल गांधी और प्रणीति शिंदे की शादी हो जाए अगर ऐसा होगा तो फिर उन लोगों ने कई समीकरण बनाए कि पंडित शिंदे चूंकि दलित परिवार की हैं तो वो उससे क्या देश की राजनीति पर क्या असर पड़ेगा क्या उछाल आएगा और कांग्रेस को एक नई ऊंचाइयां प्राप्त होंगी तो इस प्रकार की सब बातें हो रही थी जो बातें दिलचस्प थी लेकिन अभी उन इन सब बातों में कितना तत्व है और इन क्या इससे पैदा होने वाले असर अः के दावेदारियों में कितना तत्व है इसके ऊपर मैं सोच के ही कुछ कह पाऊंगा और सुशील कुमार शिंदे जी दिल्ली में नहीं है बाहर हैं अपने घर पे हैं, और 19 तारीख को वो दिल्ली में लौट रहे हैं उन्होंने लोगों से कुछ कमेंट नहीं किया कि ये खबर सही है या गलत है और शायद तेईस या चौबीस की तारीख सुनने में आ रही है इसी महीने की बहरहाल अब हम हरियाणा के ऊपर आ जाए और भारतीय खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए खबरों का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को जरूर दबाएं।